नमस्कार, इसके इंडिया टीवी में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ भारती लोधी। आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। झालावाड़ जिले में सोमवार को भारी बारिश के चलते आहू नदी, गागरीन बांध और क्यासरी नदी में जलस्तर तेजी से बढ़ गया है। गागरीन बांध ओवरफ्लो हो गया है और बांध का जलस्तर 7 सेंटीमीटर ऊपर पहुंच गया है। इससे आहू नदी की रपट पर 3 फीट का तेज बहाव हो रहा है, जिससे पागरिया पिठावा मार्ग पर यातायात पूरी तरह से बाधित हो गया है। वहीं आहू और क्यासरीर नदियों में लगातार पानी की आवक के कारण वाहनों की लंबी कतारें लग गई है। इस स्थिति के चलते कांवड़ यात्रा भी निरस्त करनी पड़ी। प्रशासन ने नदी नालों में जल स्तर को देखते हुए सतर्कता बरतने और आवश्यक निर्देश पर जारी किए गए हैं। भारी बारिश के कारण आम जनता को आवागमन में परेशानी का सामना करना पड़ रहा है।